हेलो, नमस्कार दोस्तों सबसे पहले तो मैं अपने सभी सब्सक्राइबर और अपने सभी व्यूअर्स का बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूं कि आप लोग मुझे अपना कीमती समय देते हैं और मेरे वीडियोस को देखते हैं, जिससे कि मुझे उत्साह मिलता रहता है। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जॉब प्रोफाइल ऑफ सेक्शन ऑफिसर, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के बारे में। क्योंकि देखिए दोस्तों, अभी हमारा 8 जुलाई को ये एग्जाम होना है, तो कभी कभी क्या होता है, हम तैयारी में थोड़ा सा धीमा पड़ जाते हैं। तो ये जो जॉब प्रोफाइल है अलग अलग जॉब की, देखिए हर किसी की एक ड्रीम जॉब होती है कि मुझे इनकम टैक्स इंस्पेक्टर चाहिए, मुझे एक्साइज चाहिए या प्रिवेंटिव ऑफिसर चाहिए। तो हर किसी के लिए एक मोटिवेशन होता है, ठीक है। तो मैं आपको इस जॉब के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बताने वाला हूँ, और थोड़ा सा आप हो सकता है इस पोस्ट के बारे में जानने के बाद थोड़ा सा मोटिवेट हो और आप और अच्छे से तैयारी करना स्टार्ट कर दें, ठीक है। तो यही सब वीडियो बनाने का यही हमारा उद्देश्य है कि आप जो है इस जॉब के बारे में जानें। ये जो बात हम करने वाले हैं, ये CSS कैडर के बारे में बात करने वाले हैं। तो इस जॉब के बारे में आप जानेंगे, थोड़ा सा और मोटिवेट होंगे और हो सकता है कि और अच्छे से तैयारी अपने स्टार्ट कर दें। क्योंकि देखिए हर किसी के पीछे एक मोटिवेशन की जरूरत तो होती ही है। तो देखिए, इससे पहले कहा जाता था, इसका नाम रिनेम हुआ है, पहले इसे असिस्टेंट कहा जाता था, इसका नाम सिर्फ असिस्टेंट था। अब ये समझ नहीं आता था ये असिस्टेंट किसका है, ठीक है। फिर जब इसका नाम पूरा किया गया है तो 2016 से इसका नाम पूरा कर दिया गया और इसका नाम कर दिया गया असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर। यानी कि जो सेक्शन ऑफिसर होता है ये उसका असिस्टेंट होता है। सबसे पहली चीज, एक सेक्शन के अंदर होते कौन कौन है, सबसे पहले हमें जानना ये जरूरी है। जो मैं आपको पहले हायरार्की बता देता हूँ। देखिए, एक सेक्शन के अंदर आपके में होगा MTS के बाद होगा एक LDC के बाद होगा UDC के बाद होगा असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, जिसे ASO भी बोला जाता है, और उसके बाद होगा SO, जिसे बोलते हैं सेक्शन ऑफिसर। तो ये एक सेक्शन के एम्प्लॉय होते हैं, मतलब एक सेक्शन के अंदर ये इस पोस्ट के लोग होते हैं। देखिए, MTS हो सकता है कि 1 से 2 हो। LDC देखिए स्ट्रेंथ पर डिपेंड करता है कि वो सेक्शन कितना बड़ा है, तो ये वेरी कर सकता है, ठीक है। मगर मिनिमम ये एक बंदा तो होता ही है, मगर जैसे कि क्योंकि अभी एम्प्लॉय की कमी है और जब फुल स्ट्रेंथ होती है तो ज्यादा भी होते हैं। अब LDC है, ये आपको मिलेंगे 2 से 3 मिलेंगे। UDC आपको 3 तक मिल सकते हैं, ये भी 2 से 3 होते हैं। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर ये 1 से 2 होते हैं, ज्यादा नहीं होते हैं। सेक्शन ऑफिसर एक सेक्शन का एक ही होता है। तो ये एक हायरार्की है और आप इस हायरार्की के अंदर जाने वाले हैं यहाँ पर, मतलब कि जो टॉप पोस्ट है एक सेक्शन की उससे एक नीचे। और बाकी जो SSC परीक्षा कराती है वो MTS की भी कराती है, LDC की भी कराती है, UDC भी ग्रेजुएट लेवल से ही लगते हैं। जो कट ऑफ में नीचे कम रह जाते हैं वो UDC ग्रेजुएट लेवल से ही जाते हैं। और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर जो अच्छे मेरिट में नंबर लेके आते हैं वो होता है। और सेक्शन ऑफिसर आपको पता होगा कि जो UPSC की परीक्षा होती है उसमें सबसे लास्ट जो पोस्ट होती है 25वें नंबर की, AFHQ के अंदर सेक्शन ऑफिसर डायरेक्ट लग के जाते हैं। ये सेक्शन ऑफिसर ये 48 ग्रेड पे की नौकरी है, जो 4 साल तक 48 ग्रेड पे रहता है, उसके बाद ये 54 में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। 4 साल का टाइम ड्यूरेशन। तो ये एक आप पूरी हायरार्की समझ गए होंगे कि एक सेक्शन की क्या होती है, और आप जो है वो इसमें सेकंड वाली पोस्ट पर जाने वाले हैं, ठीक है। अब हम इसके बारे में बात करेंगे। CSS कौन सा है? देखिए, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर ये CSS में होता है। CSS का मतलब क्या है कि केंद्रीय सचिवालय। केंद्रीय सचिवालय में जो है आप, जैसे कि हमारी राज्य सरकार की मिनिस्ट्री होती है, उसी तरीके से केंद्र सरकार की मिनिस्ट्री होती है। आपने देखा होगा हर राज्य की राजधानी के अंदर, जैसे यूपी की राजधानी लखनऊ है तो वहां पर विधानसभा है, तो वहां भी मिनिस्ट्रीज होती हैं, ठीक है। वहीं पर इस पद को बोला जाता है RO। जो ये वाला पद है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, आप सुनते होंगे RO रिव्यू ऑफिसर और असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर, ये वही पद है जो यहाँ पर केंद्र में इसे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर बोला जाता है। क्योंकि दोनों का वर्क प्रोफाइल बिल्कुल सेम है, वो राज्य सरकार की नौकरी है और ये केंद्र सरकार की नौकरी है। तो असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के बारे में पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसका मतलब डेली का रूटीन कैसा है। देखिए, आपकी जो जॉब है वो 9 से लेकर 5:30 तक है, ठीक है, और 5 डे वीक है। ये ऐसे अभ्यर्थियों के लिए बेस्ट जॉब है जो UPSC की आगे तैयारी करना चाहते हैं या कोई भी आगे की प्रतियोगिता की परीक्षा की आगे तैयारी करना चाहते हैं, वो यहाँ पर, और या फिर इवनिंग क्लास में स्टडी करना चाहते हैं। क्योंकि ये देखिए, ये शायद ही कभी ऐसा होता है कि आपको लेट बैठना पड़े, वरना 9 से 5:30 तक की आपकी जॉब है। और ज्यादा स्ट्रेसफुल जॉब नहीं है, ज्यादा स्ट्रेस नहीं रहता। जैसे कि स्टाफ मैंने बताया कि काफी होता है। देखिए, ASO को असिस्ट करेगा UDC असिस्टेंट, मतलब ये एक हायरार्की बनी हुई है, किसी एक पे वर्कलोड इतना ज्यादा नहीं है कि आपको समय ना मिल पाए। तो
ज्यादा स्ट्रेस वाली नौकरी नहीं है। इसमें होता क्या है, देखिए आप 9 बजे ऑफिस गए तो लगभग 10:30 बजे आपको एक टी ब्रेक मिलेगा। टी ब्रेक में आप चाय वगैरह पीजिए, 15-20 मिनट का जो है आपको टी ब्रेक मिलेगा। टी ब्रेक करेंगे, फिर टी ब्रेक के बाद जो है आप फिर दोबारा से काम, मतलब ये ऑफिस के अंदर ही होता है, जो कैंटीन होगी वहां पर आप चाय पी के आए। उसके बाद आपका 1 बजे से जो है लंच होता है, 1 से 2 के लगभग जो है लंच है। फिर 2 बजे आप आते हैं, फिर उसके बाद फिर 3:30 बजे के लगभग फिर आपका एक टी ब्रेक होगा, ठीक है। तो फिर आप चाय पी के आइए, ठीक है। फिर उसके बाद आप 2 घंटे और बैठेंगे, फिर 5:30 बजे आपकी छुट्टी हो जाएगी। और जितना भी वर्क है वो देखिए, जैसे सेक्शन अफसर जो होता है वो सीट अलॉट कर देता है, आपको काम की सीट अलॉट होगी कि आपको ये काम करना है, ये काम करना है, ये काम करना है। और यदि सेक्शन ऑफिसर एब्सेंट है तो आप एज ए सेक्शन ऑफिसर उसे उसकी ड्यूटी निभाएंगे, क्योंकि जो भी सीनियर मोस्ट असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर होता है वो एसओ की जो अनुपस्थित होगा, जब वो लीव पे होगा तो एएसओ ही उसका चार्ज देखता है, ठीक है। तो ये आपको देखना है। इस पोस्ट के बारे में मैंने आपको ये बताया कि एक तो वर्क प्रोफाइल जो आगे, जैसे कि हमारी फीमेल कैंडिडेट हो गई, फीमेल कैंडिडेट के लिए भी अच्छा है, क्योंकि वो चाहती हैं कि उनका ज़्यादा ट्रांसफर ना हो। तो ये जो है आपको दिल्ली के अंदर ही रहेगा, इसमें ट्रांसफर नहीं है, दिल्ली के अंदर ही रहेंगे आप। एक मिनिस्ट्री से दूसरी मिनिस्ट्री, दूसरी से तीसरी, इसके अंदर कई सारी ढेर सारी मिनिस्ट्री हैं। जितने आपने मंत्रियों के अलॉट होते हैं, जितनी मिनिस्ट्रियां हैं हमारी, हर मिनिस्टर के पास एक मिनिस्ट्री होती है, और कई मिनिस्टर के पास जो है कई 2-2 मिनिस्ट्री भी होती हैं। तो इस तरीके से हर मिनिस्ट्री के पास एक स्टाफ होता है, ये पूरा स्टाफ वही है, ठीक है। अब इसके प्रमोशन भी अच्छे हैं, अभी मैं आपको इसके प्रमोशन के बारे में बताऊंगा, पहले तो ये आप समझ लिए। और जैसे ये लंच है, ज्यादातर मिनिस्ट्री जो है वो इंडिया गेट के पास ही है, ठीक है, इंडिया गेट के पास ही है ज्यादातर मिनिस्ट्री। तो आप जैसे कि हमारा लंच टाइम है, लंच टाइम में आप वहां पर घूमने भी जा सकते हैं, मतलब आप वहां का व्यू वगैरह भी काफी अच्छा है। और ज्यादातर आप देखेंगे वहां पर पार्लियामेंट के आसपास जो है प्रेस वाले भी रहते हैं, तो मतलब एक बहुत ही अच्छा व्यू है, बहुत ही नाइस व्यू है वहाँ का। आप वहाँ पर लंच टाइम में भी जाकर जो है थोड़ा सा वॉक वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा अब मैं आपको मिनिस्ट्रीज के बारे में बता देता हूँ। देखिए 46 ग्रेड पे की जो नौकरी है उसमें सबसे मैं यही कहूँगा कि पीसफुल नौकरी है, आगे के लिए तैयारी भी आप कर सकते हैं। और मिनिस्ट्री इसके अंदर कौन कौन सी हैं, देखिए, तो इसमें हम मिनिस्ट्री की बात कर रहे थे, तो मिनिस्ट्री इसके अंदर आएंगी। देखिए एसएससी भी इसी के अंडर में आता है, और यूपीएससी के अंदर जो स्टाफ होता है, एसएससी के अंदर जो अंडर सेक्रेटरी होता है, ज्यादातर आपने देखा होगा अंडर सेक्रेटरी के भी नोटिस आते रहते हैं एनआर रीजन पे या फिर सीआर रीजन पे। तो वो अंडर सेक्रेटरी, वो यही वाला जो होता है एसओ, वो प्रमोशन पाकर अंडर सेक्रेटरी बनता है। तो यही वाला स्टाफ होता है, क्योंकि ये दोनों चीजें आती हैं डीओपीटी के अंदर। तो ये जो मिनिस्ट्री है, डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग, तो इसके अंदर भी जो स्टाफ होता है वो हमारा इसी का होता है, सीएसएस का, सेंट्रल सेक्रेटरीट। उसके अलावा नीति आयोग, ठीक है, नीति आयोग के अंदर जो स्टाफ है वो भी इसी के थ्रू इसमें होता है, जितना भी क्लरिकल स्टाफ होता है। या फिर शिपिंग मिनिस्ट्री जो है, शिपिंग मिनिस्ट्री, जितने भी कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं वो ज्यादातर, जैसे कि एचआरडी मिनिस्ट्री हो गई, ठीक है। उसके अलावा होम मिनिस्ट्री, गृह मंत्रालय उसी के अंडर में, मतलब इसी के अंदर इसका स्टाफ होता है। उसके अलावा आप देखेंगे डिफेंस मिनिस्ट्री, ये मिनिस्ट्री का स्टाफ है। एक इसके अलावा होता है AFHQ, वो होता है आर्म फोर्स हेडक्वार्टर, वो भी डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, मगर इसके अंदर जो है अलग से जाते हैं। और CSS वाले जो होते हैं वो डिफेंस मेन मिनिस्ट्री के अंदर जाते हैं, ठीक है। तो ये सारी मिनिस्ट्री है। तो इसके अलावा मतलब टोटल ये आप समझ लीजिए 30 के लगभग है। ये आपको मिलेगी कैसे, जब भी आप इसके लिए सेलेक्ट होते हैं, तो जब ट्रेनिंग में जाते हैं आप, देखिए ये सबसे पहली चीज ये है कि आप जैसे ही आपको सबसे पहला इसी का अपॉइंटमेंट लेटर मिलता है, जैसे रिजल्ट आ गया, रिजल्ट के 2 महीने के अंदर, 2 मंथ के, सबसे पहली ज्वाइनिंग, अब चाहे कभी भी ज्वाइनिंग हो, सबसे पहले ज्वाइनिंग, फर्स्ट ज्वाइनिंग इसी की होती है। फर्स्ट ज्वाइनिंग आपकी ASO इन CSS की होती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ASO CSS अगर आप ऑप्ट करेंगे तो ज्वाइनिंग भी आपकी सबसे जल्दी होगी। 46 ग्रेड पे की जॉब है, तो आपकी तनख्वाह भी, क्योंकि दिल्ली के अंदर सारे अलाउंसेस अच्छे हैं, सबसे मतलब टॉप के हैं, तो यहाँ पर तनख्वाह भी आपकी अच्छी बनेगी, ठीक है। उसके अलावा जो है ज्वाइनिंग जो है वो इसकी जो ट्रेनिंग है वो 2 मंथ्स की है, ठीक है, 2 मंथ्स की ट्रेनिंग है। ट्रेनिंग कहाँ होती है, दिल्ली के अंदर एक जगह है बेरसराय नाम की जगह है, वहां पर एक है ISTM, इसके अंदर ट्रेनिंग होती है।
जो यहीं पर जैसे कि जो बाहर के लोग हैं यहाँ पर इसमें फ्लैट भी हैं, आप यहाँ पर यहीं पर रह सकते हैं, आपको मिलता है। और जो लोग दिल्ली के हैं वो डेली अप डाउन भी कर सकते हैं। तो ये ट्रेनिंग होती है। और ट्रेनिंग के बारे में एक खास बात मैं आपको बताता हूँ कि इसमें एक लास्ट में एक परीक्षा भी होती है जिसका वेटेज मिलता है, जैसे कि 25% उसका वेटेज, और जो 75% है वो जो आप एसएससी के अंदर आप मेरिट लेके आए हैं उसका। तो ये सब मिलाकर उसके बाद आप मिनिस्ट्री खुद ऑप्ट करते हैं कि आपको किस मिनिस्ट्री के अंदर जाना है, तो प्रेफरेंस देते हैं। जैसे कि अभी आप पोस्ट की प्रेफरेंस देते हैं, उसके बाद जब ट्रेनिंग हो जाती है तो फिर आप मिनिस्ट्री की प्रेफरेंस देते हैं कि आपको किस मिनिस्ट्री में जाना है। तो फिर आपका मेरिट के अकॉर्डिंग जो है आपको वो मिनिस्ट्री अलॉट हो जाएगी, और फिर 8 साल के बाद जो है फिर आप या प्रमोशन पे आपकी जो है मिनिस्ट्री में रोटेशन आता है कि आप पहले इसमें थे, फिर दूसरे में जाएंगे, फिर तीसरे में जाएंगे, इस तरीके से आपका रोटेशन होगा। और अगर आप कम उम्र के हैं, यानी कि आप ये समझ लीजिए कि आप 22 साल के हैं, 22 से लेकर 25 के बीच में अगर आपकी ज्वाइनिंग इसमें हो जाती है तो आप प्रमोशन में आप बहुत आगे तक जा सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बताता हूं कि आप जैसे ही एएसओ बनेंगे, एएसओ के बाद एक परीक्षा होती है, यूपीएससी कराती है। यूपीएससी जो परीक्षा कराती है, अगर आपके 5 ईयर कंप्लीट हो गए हैं तो आप ये परीक्षा दे सकते हैं। तो परीक्षा देने के बाद अगर आप इसमें पास हो जाते हैं तो आपको एसओ बना दिया जाएगा, और एसओ जो प्रमोशन से बने होंगे उनसे ऊपर लगाया जाएगा, क्योंकि आप जो है एग्जाम क्वालिफाई करके बने हैं तो आपका लिस्ट में नाम जो है ऊपर कर दिया जाएगा उन लोगों से जो प्रमोशन पाकर बने हैं बिना एग्जाम के। ठीक है, तो इसलिए फिर आपके आगे के प्रमोशन भी जो है बहुत अच्छे होंगे। एसओ के बाद बनते हैं आप अंडर सेक्रेटरी। अंडर सेक्रेटरी ये है 66 ग्रेड पे की नौकरी। ठीक है, एसओ जो थी वो थी 48 ग्रेड पे की, मगर ये 4 साल बाद ऑटोमेटिकली 54 हो जाता है। ठीक है, फिर आप ये 66 ग्रेड पे में आ जाएंगे। उसके बाद जो है अंडर सेक्रेटरी के बाद आप डिप्टी सेक्रेटरी बनते हैं, डिप्टी सेक्रेटरी। ठीक है, डिप्टी सेक्रेटरी के बाद जो है अगला प्रमोशन जो है वो है डायरेक्टर का। क्योंकि मैंने कहा कि देखिए ज्यादातर अगर आपकी उम्र ज्यादा है, 30 की उम्र में ही आप लगे हैं, तो आप डिप्टी सेक्रेटरी तक तो निश्चित जाएंगे। ठीक है, मगर जो कम आयु में लग जाते हैं, जैसे कि 21, 22 या 23 साल में, तो वो डायरेक्टर भी बनते हैं, और अगर ऊपर वैकेंसी अच्छी रही तो फिर वो ज्वाइंट सेक्रेटरी भी बन सकते हैं। ऐसे केस पाए गए हैं जो ये लोग ज्वाइंट सेक्रेटरी भी जिसमें बने हैं। तो ज्वाइंट सेक्रेटरी आप जानते हैं एक आईएएस की पोस्ट होती है। अभी आपको पता होगा कि यूपीएससी ने अभी लेटरल एंट्री जो स्टार्ट की है वो ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल पर ही स्टार्ट की है, अभी एडवर्टाइजमेंट भी आया था। तो ये इसका पूरा प्रमोशन का है, एक तरीके से क्लरिकल वर्क ही है, फील्ड जॉब नहीं है, ये पूरी डेस्क जॉब है। तो आप इसे इस तरीके से समझ सकते हैं। और क्योंकि इसमें प्रमोशन भी अच्छे ही हैं, क्योंकि जैसे जैसे टाइम होता जाता है फिर आप अगले प्रमोशन पे जाते जाते हैं, तो कोई ऐसा नहीं है कि जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट में कई बार ऐसा होता है कुछ जॉब ऐसी होती है, या फिर एसएससी के ही कुछ डिपार्टमेंट ऐसे मिल जाते हैं, जैसे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसमें एलडीसी से मैं एक मिला था, उनका वो 15 साल या 20 साल से एलडीसी ही थे, उनका प्रमोशन ही नहीं हो पाया, क्योंकि ना तो डिपार्टमेंटल एग्जाम थे और ना ही ऊपर वैकेंसी थी। तो इसलिए आप मिनिस्ट्री अगर चूज करते हैं तो आपका प्रमोशन बहुत ही अच्छा होगा। ठीक है, तो एक तो चीज ये हो गई। आप यहाँ हमने अब सैलरी के बारे में बात कर लेते हैं। सैलरी भी जैसे मैंने बताया सारी अच्छी है। अभी मैं आपको सैलरी के बारे में बता चुका, 46 ग्रेड पे की है। उसके अलावा आपको इसमें आपको गवर्नमेंट एकमेंडेशन भी मिलेगा, गवर्नमेंट क्वार्टर जिसे बोलते हैं, मगर क्योंकि इतनी दिल्ली के अंदर सभी सेंट्रल गवर्नमेंट के जो है क्वार्टर कंबाइंड होते हैं, इसलिए आपको शुरुआत में नहीं मिल पाएगा। इसमें आपको लगभग 5 से 6 साल का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको क्वार्टर भी अलॉट हो जाएगा। इसके लिए आप होते हैं टाइप 3 के लिए एंटाइटल, जिसे बोलते हैं टाइप 3। टाइप 3 का मतलब होता है कि उसके अंदर 3 BHK होगा, 3 रूम, एक हॉल और किचन बाथरूम। ठीक है, तो टाइप 3 के आप लिए एंटाइटल हैं। उसके अलावा जो मेडिकल फैसिलिटी होगी, क्योंकि आप 46 ग्रेड पे के हैं, तो आपको CGHS की भी फैसिलिटी मिलेगी, जो सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम होती है। और आपको जैसे कि मान लीजिए, वैसे तो ना जाना पड़े, स्वस्थ रखें, मगर ये चीज़ ऐसी है, हॉस्पिटल किसी न मतलब कभी ना कभी जाना ही पड़ जाता है आदमी को, तो यहाँ पर जो है एंटाइटलमेंट जो होगा वो सेमी प्राइवेट का होगा, सेमी प्राइवेट। जैसे आपको पता होगा वार्ड होते हैं, जनरल वार्ड होता है, प्राइवेट वार्ड होता है, सेमी प्राइवेट, तो आप यहाँ पर सेमी प्राइवेट के लिए एंटाइटल हैं। 42 ग्रेड पे तक जो है आप जनरल वार्ड में होते हैं, और 46 के बाद और 46 से आप सेमी प्राइवेट, यानी कि आपका जो रूम होगा वो एक सेमी प्राइवेट होगा, मतलब एक रूम में 2 ही लोग जिसमें एडमिट होते हैं वही वाला होगा। ऐसा नहीं है कि आप जिसमें पूरी भीड़ होती है जिसे जनरल वार्ड कहते हैं उसके अंदर नहीं, आपके लिए एक अलग, अगर आप मेडिकल जो एमपैनल में जो हॉस्पिटल होते हैं उसमें भर्ती होते हैं तो आपके लिए सेमी प्राइवेट, और 54 से 54 ग्रेड पे के ऊपर से आपके लिए प्राइवेट वार्ड का एंटाइटलमेंट होता है।
ठीक है। तो ये मेडिकल फैसिलिटी हो गई, ये आपकी क्वार्टर की फैसिलिटी हो गई, ये आपके प्रमोशन हो गए जो इसके प्रमोशन होते हैं, ये आपकी मैंने मिनिस्ट्री के बारे में बता दिया, ये मैंने आपको डेली का रूटीन बता दिया इसमें किस तरीके से है, ये मैंने आपको जॉब की ट्रेनिंग के बारे में बता दिया। और हाँ, जॉब की ट्रेनिंग में आपको एक ऑल इंडिया टूर भी मिलेगा, जिसमें आपको ऑल इंडिया टूर होगा, इसमें आप घूम के आइए अच्छे से, है ना, पूरा भारत घुमाया जाता है और बाय एयर ले जाते हैं, बाय एयर, ठीक है। बड़ा आनंददायक टूर है। मेरे कुछ मित्र हैं जो गए थे, वो बता रहे थे कि काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी लंबा टूर है, ऑल इंडिया इसमें घुमाया जाता है। और वैसे तो मैंने कवर करने की काफ़ी कोशिश की है, और ये सिर्फ आपको मोटिवेट करने के लिए, ताकि आप और अच्छे से टियर 3 की तैयारी करते रहें, ठीक है। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी अगर रह गई है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं सबका इंडिविजुअल रिप्लाई करता हूँ। और आप हमारे साथ इतना समय व्यतीत करते हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। और आप मुझे सजेस्ट भी कर सकते हैं कमेंट में कि आप किस पे जानना चाहते हैं, किस पे वीडियो आप चाहते हैं, तो मैं उस पे वीडियो आपको जरूर बनाऊंगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।